दोस्तों ये 3D एनिमेशन की मदद से समझते हैं कि हमारे दांत में अगर कीड़े लग जाते हैं कुछ इस प्रकार काले हो जाते हैं। तो डॉक्टर इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले हमारे मसूड़े पर सुन्न होने वाली सुई लगाता है। सुई लगाने के बाद जहाँ तक आपके दांत में कालेपन है यानी कि कीड़े ने खाया है उतना दूर तक आपका दांत को साफ किया जाता है। इस प्रकार से घिस घिस कर साफ किया जाता है जो आप वीडियो में देख रहे हैं। और एक नीले कलर का केमिकल को डाला जाता है और कुछ इस प्रकार आपके दांतों में गम दिया जाता है जो आप वीडियो में देख रहे हैं। दोस्तों वीडियो में आगे जानने से पहले हे भोलेनाथ इस वीडियो को जो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, उसका माता पिता का उम्र बढ़ा देना और कमेंट में जाकर हर हर महादेव जरूर लिखना। उसके बाद आपके दांत के अंदर कुछ इस प्रकार का व्हाइट कलर का केमिकल डाल दिया जाता है। दोस्तों उसके बाद आपका दांत में कुछ इस प्रकार से लाइट मारा जाता है। आपका दांत को कुछ पहले की तरह इस तरह बना देता है जो आप वीडियो में देख रहे हैं। उसके बाद आपका दांत इसी तरह ठीक हो जाता है।